कहते हैं ना, इतने नमाजी भी ना बनो कि सब तुम्हें बेनमाजी नजर आने लगे, इतने नेक भी ना बनो कि बाकी सब तुम्हें गुनाहगार दिखाई दे। एक बुजुर्ग और उनका बेटा तहज्जुद की नमाज अदा कर रहे थे। दुआ के बाद बेटे ने कहा, बाबा जान देखिए सब सो रहे हैं, सब गाफिल हैं और हम इबादत कर रहे हैं। बुजुर्ग ने बेटे को जवाब दिया, बेटा अगर तुम्हें दूसरों के ऐबों पर ही नजर रखनी थी तो बेहतर था कि तुम भी सोए ही रहते। गुरूर की कई किस्में होती हैं, लेकिन सबसे खतरनाक गुरूर खुद को नेक समझना है, क्योंकि नेक बनना फर्ज है लेकिन खुद को नेक समझना हराम।